ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ, ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਗੌਰਵਦੀਪ ਸਿੰਘ ਹੈ, ਫਾਊਂਡਰ ਇਨੀਸ਼ੀਏਟਿਵਸ ਆਫ ਚੇਂਜ ਐਂਡ ਮੈਂ ਇੱਕ ਯੂਥ ਇੰਪਾਵਰਮੈਂਟ ਐਕਟੀਵਿਸਟ ਹਾਂ ਅਤੇ ਇਸ ਸਾਲ ਦਾ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਆਫ ਇੰਡੀਆ ਦਾ ਨੈਸ਼ਨਲ ਯੂਥ ਅਵਾਰਡ ਵਿਨਰ ਹਾਂ। ਦੋਸਤੋ, ਖੁਦ ਨਾਲ ਪਿਆਰ, ਰੱਬ 'ਤੇ ਭਰੋਸਾ ਅਤੇ ਚੁਣੌਤੀਆਂ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰਨ ਦੀ ਤਾਕਤ, ਕਹਿਣ ਨੂੰ ਇਹ ਤਿੰਨ ਗੱਲਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕਰਕੇ ਅੱਜ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚਿਆ। ਇਹ ਤਿੰਨ ਕੁਆਲਿਟੀ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸੁਣਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਗਦੀਆਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਟਾਈਮ ਤੋਂ ਸੁਣਦੇ ਆ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਅੱਜ ਸਾਡੀ ਰਿਐਲਿਟੀ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਜਾਂ ਇੰਡੀਆ ਦਾ 90% ਨੌਜਵਾਨ ਅੱਜ ਨਾ ਖੁਦ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਨਾ ਰੱਬ 'ਤੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਅਤੇ ਚੁਣੌਤੀਆਂ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਡਰ ਰਿਹਾ। ਤਾਂ ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਅੱਜ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਸਾਹਮਣੇ ਖੜ੍ਹਾ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਸਕਾਂ ਕਿ ਸਿਰਫ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਤਿੰਨ ਨਿਯਮਾਂ ਨੂੰ ਅਪਣਾ ਕੇ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਬਣਾ ਕੇ ਕਿੱਦਾਂ ਇੱਕ 20 ਸਾਲ ਦਾ ਗਰੀਬ ਘਰ ਦਾ ਮੁੰਡਾ ਇੰਡੀਆ ਦਾ ਹਾਈਐਸਟ ਯੂਥ ਆਨਰ ਲੈਣ ਲਈ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋਇਆ। ਦੋਸਤੋ, ਆਈ ਬਿਲੋਂਗ ਟੂ ਵੈਰੀ ਲੋਅਰ ਮਿਡਲ ਕਲਾਸ ਫੈਮਿਲੀ, ਬਹੁਤ ਗਰੀਬ ਘਰ ਤੋਂ ਮੈਂ ਬਿਲੋਂਗ ਕਰਦਾ। ਤਾਂ ਛੋਟੇ ਹੁੰਦਿਆਂ ਤੋਂ ਮੇਰੇ ਮਾਂ ਬਾਪ ਨੇ ਸਿਰਫ ਅਤੇ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਕੁਆਲਿਟੀ ਮੇਰੇ ਅੰਦਰ ਭਰੀ ਸੀ, ਇੱਕ ਅੱਛਾ ਬੋਲਣ ਦੀ ਕੁਆਲਿਟੀ। ਉਸ ਕੁਆਲਿਟੀ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਮੈਂ ਵੱਡਾ ਹੋਇਆ, ਆਮ ਬੱਚਿਆਂ ਵਾਂਗੂ ਹੀ ਛੋਟੇ ਹੁੰਦਿਆਂ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਐਕਟਿਵ ਸਟੂਡੈਂਟ ਸੀ, ਕਾਫੀ ਬੋਲਦਾ ਸੀ, ਟਿਪੀਕਲ ਐਕਸਟ੍ਰੋਵਰਟ ਸੀ, ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਅੱਛਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸੀ ਟਿਲ 5th-6th ਗ੍ਰੇਡ। ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਐਕਟਿਵ ਸਟੂਡੈਂਟ, ਸਕੋਰ ਵੀ ਅੱਛਾ ਕਰਦਾ ਸੀ, ਸਭ ਕੁਝ ਸੀ। 7th-8th ਗ੍ਰੇਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਮੇਰੇ ਵੀਰੇ ਵਰਗਿਆਂ ਵਾਂਗੂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਹੁੰਦਾ, ਐਸ਼ ਕਰਨ ਲੱਗ ਜਾਓ। ਤੋ 7th-8th ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਏਮ ਬਣ ਗਿਆ ਕਿ ਕਲਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਬੱਚਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਜਿਹੜਾ ਕਲਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਹਸਾਉਂਦਾ, ਟੀਚਰ ਨੂੰ ਤੰਗ ਕਰਦਾ ਐਂਡ ਉਹਦੇ ਬਿਨਾਂ ਇੱਕ ਦਿਨ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲੰਘਦਾ, ਉਹ ਵਾਲਾ ਬੱਚਾ ਮੈਂ ਬਣ ਗਿਆ ਕਿ ਕਲਾਸ ਦਾ ਮਕਸਦ ਹੈ ਕਲਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਸਿਰਫ ਹਸਾਉਣਾ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ, ਪੜ੍ਹਾਈ ਕਰਨੀ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦਾ। 7th-8th ਗ੍ਰੇਡ 9th ਗ੍ਰੇਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੌਲੀ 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 ਇਹ ਜਦ ਆਦਤਾਂ ਵੱਧਦੀਆਂ ਗਈਆਂ, ਸ਼ਰਾਰਤਾਂ ਕਰਨ ਦੀਆਂ ਆਦਤਾਂ ਵੱਧਦੀਆਂ ਗਈਆਂ, ਕਲਾਸ ਨੂੰ ਤੰਗ ਕਰਨ ਦੀਆਂ ਆਦਤਾਂ ਵੱਧਦੀਆਂ ਗਈਆਂ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਾਈ ਵੀ ਕਰਦਾ ਸੀ, ਅਨਡਾਊਟਡਲੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਵੀ ਕਰਦਾ ਸੀ। 10th ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਅੱਛਾ ਸਕੋਰ ਕਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋਇਆ, ਫਸਟ ਬੈਚ ਆਫ CC 9 CGPA ਮੇਰਾ ਸਕੋਰ ਆਇਆ, ਪਰ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਉਹ ਗਰੁੱਪ ਬਣ ਚੁੱਕਾ ਸੀ ਜਿੱਥੇ ਸਿਰਫ ਅਤੇ ਸਿਰਫ ਮਕਸਦ ਸੀ ਖੱਪ ਪਾਉਣਾ। ਸੋ ਉਹ ਵਾਲੇ ਗਰੁੱਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਵੇਂ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਯੂਜੁਅਲੀ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਟੈਂਪਰੇਰੀ ਹੈਪੀਨੈਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੂੰ ਪਾ ਲਿਆ ਸੀਗਾ। ਹੁਣ 10th ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਛਾ ਸਕੋਰ ਆਉਂਦਾ ਤਾਂ ਘਰਦਿਆਂ ਦਾ ਕੀ ਮਕਸਦ ਹੁੰਦਾ, ਨੋਨ ਮੈਡੀਕਲ ਲੈ ਦਿਓ ਕਾਕਾ ਜੀ ਨੂੰ। ਸੋ ਆਈ ਚੂਜ਼ ਸਾਇੰਸਿਸ, ਸਾਇੰਸ ਸਟ੍ਰੀਮ ਲੈ ਲਈ, ਨੋਨ ਮੈਡੀਕਲ ਲੈ ਲਈ, ਚਲੋ ਜੀ ਆਪਾਂ ਨੋਨ ਮੈਡੀਕਲ ਕਰਨ ਲੱਗ ਗਏ ਵਿਦਾਊਟ ਈਵਨ ਥਿੰਕਿੰਗ ਕਿ ਮੇਰਾ ਸਕਿੱਲ ਸੈੱਟ ਕੀ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਨੋਨ ਮੈਡੀਕਲ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਏਮ ਬਣਾ ਲਿਆ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਕਾਕੇ ਨੇ ਸਕੋਰ ਅੱਛਾ ਕੀਤਾ, ਇਹਨੂੰ ਨੋਨ ਮੈਡੀਕਲ ਲੈ ਦਿਓ। ਉਹ ਬੱਚਾ ਜਿਹਨੇ 9 CGPA ਸਕੋਰ ਕੀਤਾ ਆਪਣੇ 10th ਗ੍ਰੇਡ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਵਿਦਇਨ 3 ਮੰਥਸ ਮੇ ਐਗਜ਼ਾਮਸ ਦਾ ਮੇਰਾ ਸਕੋਰ ਸੀ 38%, ਫਿਜਿਕਸ 'ਚ ਫੇਲ। ਬੜਾ ਡਰ ਗਿਆ ਉਹ ਬੱਚਾ ਜਿਹਨੇ 9 CGPA ਸਕੋਰ ਕੀਤਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਯਾਰ ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਟੋਪਰ ਬੱਚੇ ਹਾਂ, ਭਾਵੇਂ ਸ਼ਰਾਰਤਾਂ ਕਰਦੇ ਸੀ ਤਾਂ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਨੰਬਰ ਕਿਵੇਂ ਘੱਟ ਆ ਗਏ। ਸੋ ਹੋਰ ਮਿਹਨਤ ਕਰਨੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਨਹੀਂ ਯਾਰ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਸਕੋਰ ਕਰਾਂਗੇ, ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਸਕੋਰ ਕਰਾਂਗੇ। 10-10 ਘੰਟੇ ਪੜ੍ਹਾਈ ਕੀਤੀ, ਸਪਟੈਂਬਰ ਐਗਜ਼ਾਮਸ ਮਾਈ ਸਕੋਰ ਵਾਸ 33%, ਫਿਜਿਕਸ ਐਂਡ ਕੈਮਿਸਟਰੀ ਫੇਲ। ਬਿਲੀਵ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਆਪਣੇ ਆਪ 'ਤੇ, ਹੋਰ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ, ਰਾਤਾਂ ਜਾਗ ਜਾਗ ਕੇ ਪੜ੍ਹਾਈ ਕੀਤੀ, ਫਾਈਨਲ ਸਕੋਰ 11th ਗ੍ਰੇਡ 30%, ਫਿਜਿਕਸ ਕੈਮਿਸਟਰੀ ਐਂਡ ਮੈਥਸ ਫੇਲ। ਸਕੂਲ ਵਾਲੇ ਕਹਿੰਦੇ ਆਪਣਾ ਬੱਚਾ ਲੈ ਜਾਓ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੂੰ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਹੁਣ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਾ ਸਕਦੇ। ਸੋ ਸ਼ਰਮ ਆਈ ਕਿਉਂਕਿ ਹਮੇਸ਼ਾ ਤੋਂ ਘਰਦਿਆਂ ਦਾ ਇੱਕ ਉਹ ਬੱਚਾ ਸੀ ਜਿਹਨੇ ਸਕੂਲਾਂ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨਾਂ, ਸਕੂਲ ਦੇ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਵਾਰਡ ਜਿੱਤ ਕੇ ਆਪਣੇ ਮਾਪਿਆਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਮਾਣ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਵਾਇਆ ਸੀ, ਟਰੋਫੀਸ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਈਆਂ ਸੀ, ਬਟ ਇੱਕੋ ਦਮ ਇੱਕ ਫੇਲੀਅਰ। ਜ਼ਰਾ ਸੋਚ ਕੇ ਦੇਖਣਾ, ਇੱਕ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲੀ ਵੀਕ ਫੈਮਿਲੀ ਜਿਹਦੇ ਉੱਪਰ ਬਹੁਤ ਕੋਈ ਕਰਜ਼ਾ ਵੀ ਹੈ, ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਵੀ ਹੈ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਅਤੇ ਇੱਕ ਮੁੰਡਾ ਹੋਏ ਜਿਹੜਾ 11th ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਜਦ ਉਹਨੇ ਕਰੀਅਰ ਬਣਾਉਣ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਫੇਲ ਹੋ ਜਾਏ, ਸਾਲ ਬਰਬਾਦ ਹੋ ਜਾਏ, ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਹੋਏਗਾ। ਮਾਤਮ ਵਾਲਾ ਮਾਹੌਲ ਬਿਲਕੁਲ ਉਹੀ ਮਾਹੌਲ ਸੀ ਮੇਰੇ ਘਰ ਦਾ ਵੀ। ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਆ ਕੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀ ਉਹ ਤੁਹਾਡਾ ਬੱਚਾ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਨਲਾਇਕ ਨਿਕਲਿਆ, ਇਹ ਤਾਂ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਇੱਦਾਂ ਹੋ ਗਿਆ, ਉਹ ਇਹ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਲੱਗਿਆ ਹੀ ਸੀ ਇਹਨੂੰ ਟਿਊਸ਼ਨਾਂ ਨਹੀਂ ਸਹੀ ਪੜ੍ਹਾਈਆਂ ਹੋਣੀਆਂ। ਸੋ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਗੱਲਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੋਣੀਆਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਐਂਡ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਰੋ ਰਿਹਾ ਸੀ। ਇੱਕ ਬੱਚਾ ਕੀ ਕਰੇਗਾ, 16-17 ਸਾਲ ਦਾ ਬੱਚਾ ਜਿੰਨਾ ਫੇਲ ਹੋ ਕੇ ਆਇਆ, ਸਿਰਫ ਅਤੇ ਸਿਰਫ ਰੋ ਰਿਹਾ ਸੀ। ਮੈਨੂੰ ਅੱਜ ਵੀ ਯਾਦ ਹੈ 17th-18th April ਉਹ ਡੇਟ ਸੀ। ਉਸ ਤੋਂ 4 ਦਿਨ ਪਹਿਲੇ ਯੁਵਰਾਜ ਸਿੰਘ, ਇੱਕ ਕ੍ਰਿਕਟਰ ਸਾਡੇ ਇੰਡੀਆ ਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਬੁੱਕ ਲਾਂਚ ਹੋਈ ਸੀ, ਦ ਟੈਸਟ ਆਫ ਮਾਈ ਲਾਈਫ। ਉਹ ਬੁੱਕ ਯੁਵਰਾਜ ਸਿੰਘ ਦੇ ਲਾਈਫ 'ਤੇ ਬੇਸ ਸੀਗੇ, ਕਿੱਦਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੈਂਸਰ ਹੋਇਆ, ਕੈਂਸਰ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਭਰ ਕੇ ਉਹ ਵਾਪਸ ਕ੍ਰਿਕਟ ਫੀਲਡ ਵਿੱਚ ਆਏ। ਉਹ ਬੁੱਕ ਮੇਰੇ ਘਰ ਡਿਲੀਵਰ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਸੀ, ਆਈ ਵਾਜ਼ ਅ ਹਿਊਜ ਫੈਨ ਆਫ ਯੁਵਰਾਜ ਸਿੰਘ, ਤਾਂ ਉਹ ਬੁੱਕ ਮੇਰੇ ਘਰ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕੀ ਸੀ। ਮੈਂ ਫੇਲ ਹੋ ਕੇ ਆਇਆ, ਘਰ 'ਚ ਸਾਰੇ ਰੋ ਰਹੇ ਆ, ਮੈਂ ਵੀ ਰੋ ਰਿਹਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਰੂਮ ਬੰਦ ਕਰ ਲਿਆ ਐਂਡ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਸਿਰਫ ਉਹ ਇੱਕ ਬੁੱਕ ਸੀ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਉਹ ਬੁੱਕ ਪੜ੍ਹਨੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ। ਇਹ ਕਹਾਣੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਾਂ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਸ ਕਹਾਣੀ ਤੋਂ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਸਿੱਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਮੈਂ ਉਹ ਜ਼ਰੂਰ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੂੰਗਾ। ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਡਰ ਸੀ ਕਿ ਸਾਲ ਬਰਬਾਦ ਹੋ ਗਿਆ, ਅੱਗੋਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਕੁਛ ਹੋਣਾ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ, ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿ ਮੈਂ ਕੁਛ ਅਚੀਵ ਕਰ ਪਾਊਂਗਾ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰ ਪਾਊਂਗਾ, ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ ਲਾਈਫ। ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕਿਤਾਬ ਸੀ ਯੁਵਰਾਜ ਸਿੰਘ ਦੀ,
एक इंसान जिन्हें इंजरीज तो उठ के सारा कुछ उठ के 2011 वर्ल्ड कप दे विच पार्टिसिपेट किया, उन्होंने जिन्होंने सारे कह रहे थे कि भैया कुछ नहीं कर पाएगा, पता नहीं टीम का हिस्सा बनेगा भी कि नहीं, पर डेडिकेशन के नाल मैन ऑफ द टूरनामेंट 2011 वर्ल्ड कप का वो बनया। पीक स्टेज ऑफ हिज करियर ही वॉज फीलिंग दैट ही हैज़ गॉट एवरीथिंग इन लाइफ, टॉप सक्सेस। 3 महीने बाद खबर मिलती है युवराज सिंह सेकेंड स्टेज रेयर जर्म सेल कैंसर, लाइफ फ्रॉम हेयर कम्स टू हेयर, कुछ भी नहीं सी जिंदगी दे विच, सेकेंड स्टेज कैंसर, सोच भी नहीं सकता कि अगर क्रिकेट खेल सकता या नहीं खेल सकता, कुछ भी जिंदगी हो पाएगा या नहीं, पर एक चीज़ सी नैवर से डाई स्पिरिट। उस चीज़ लिए उस चीज़ ने 6 महीने दे विच युवराज सिंह नू ट्रीटमेंट करवा के इंडिया वापस ले आंदा, ते उस तो 3 महीने बाद युवराज सिंह स्कोर 200 रनस इन अ डोमेस्टिक मैच, टेलिंग द वर्ल्ड दैट आई एम नॉट डेड, मैं दोबारा वापस आ सकता। उस चीज़ ने मैंने एक हिला के रखता कि यार जे युवराज सिंह कैंसर तो उभर के वापस आ सकता है तो मेरा फेलियर तेरे सामने कुछ भी नहीं है, मैं तो सिर्फ एक साल गवाया। उस चीज़ ने मैंने जिंदगी की यह गल बहुत वड्डी सिखाती कि कदे भी फेल होने तो ना डरो, पहली चीज़ सीखी कदे भी हार ना मनना। उस वेले नेल्सन मंडेला की कोट सुनी सी कि देर इज़ नो फन लिविंग अ लाइफ लैस दैन वॉट यू आर कैपेबल ऑफ लिविंग। सो एक पेपर लिया, अपनी क्वालिटीज़ लिखिया कि मैं की चीज़ करन दे कैपेबल हाँ, तो क्वालिटीज़ लिखते लिखते देखिया मैं एक अच्छा ओरेटर हाँ, मैं बहुत एक्टिव हाँ, मैं स्टेज पर अच्छा बोल लैंना, सारा कुछ देखिया। घरदियों को गया एंड उन्होंने कहा मम्मा पापा मैं नॉन मैडिकल नहीं करनी, साल तो रिपीट करना ही पैना, पर मैं नॉन मैडिकल नहीं करनी, करूँगा वो जिस नाल मैं सक्सैसफुल हो सकता। सो आई टुक मास मीडिया, आई स्टार्टेड स्टडिंग। वो मुंडा जो 32% लैके फेल खड़ा है, 2 साल बाद लुधियाना शहर का डिस्ट्रिक्ट टॉपर से जो करना चाहता सी 95.7%। उस चीज़ ने रियलाइज़ करवाया कि जे सानू साडी पोटेंशियल पता होए तो मेहनत करने की लोड़ ही नहीं पैंदी, असी आपे ही सब कुछ अचीव कर सकते हैं जे सिर्फ सानू साडी पोटेंशियल पता है। मैं 16-16 घंटे पढ़ाई करता सी नॉन मैडिकल च, तो स्कोर सी 32%, सिर्फ 2-2 घंटे पढ़िया तो डिस्ट्रिक्ट टॉपर बनया। सो उतों एक चीज़ यह भी समझ आई कि यस तुहानू अपने आप नाल प्यार होना जरूरी है। प्यार कद होएगा जब सानू साडियां पोटेंशियल्स पता होणगियां। सो अपनी पोटेंशियल बारे पता लग्या। दूजी चीज़ रब ते विश्वास। सानू बार बार कहा जाता है कि बच्चों जो होता है अच्छे के लिए होता है, जो होता है अच्छे के लिए होता है, पर असी इहनू ही कहिवें लैंदे कि हाँ ठीक है यार घर दे कहिंदे है, पर एक्चुअली मैनू जिंदगी दी समझ आई वो किद्दां आई, हुण उहदे बारे गल करदा। अज मैं इत्थे किवें खड़ा, जब फेल होया सी तां मैनू कदे सोचिया नहीं सी कि मैं कदे मास मीडिया करूँगा, मास मीडिया कीती टॉप कीता, आई नैवर थॉट कि मास मीडिया करन तो बाद मैनू अपनी जिंदगी दा एम क्लीयर हो जाएगा। मैनू क्लीयर होया कि मैं बोल के लोगों नू मोटिवेट कर सकदा, किसी नू एनर्जी भर सकदा, तो मैं समझ आई कि मैं एक ऐसी चीज़ शुरू करना चाहना जिद नाल मैं यूथ नू बहुत उपर लैके जा सकता। चंडीगढ़ मैं अपनी पढ़ाई करन गया, 6 महीने बाद घरों कॉल आ गई कि साढ़े कोल पैसे नहीं है या घर विच इशूज़ चल रहे हैं, वापस आ जाओ। टॉप करन तो बाद फिर एक बार फेलियर मिलिया, चंडीगढ़ की पढ़ाई छड़ के वापस आना पिया लुधियाने दे विच, माइग्रेशन करवाई, पर उदों तक समझ आ चुकी सी कि जो होता है अच्छे के लिए होता है। तो घरदियां नू कहा ओके फाइन आई एम कमिंग बैक, पर मैं करूँगा वो जो मैं चाहना। इत्थे एडमिशन लई नाल नाल अपनी ऑर्गेनाइजेशन फॉर्म की, इनिशिएटर्स ऑफ चेंज। वो फॉर्म इसलिए की कि कितने एक कोट सुनी सी कि बुराई की जीत के लिए सिर्फ एक चीज़ ज़रूरी है कि अच्छे लोग कुछ ना करें। वो चीज़ समझ आई कि बुराई नू जिताउण लई सिर्फ एको चीज़ की लोड़ है कि चंगे लोग अपनी जिंदगी कुछ भी ना करन। तो मैं लग्या कि यार मैं चंगा हाँ ना, तो मैं इदा तो नहीं हाँ कि मैं कुछ भी ना करा तो बुराई नूं जितण दवा। सो आई फॉर्म्ड एन ऑर्गेनाइजेशन इनिशिएटर्स ऑफ चेंज, जिदे विच मकसद लिया नौजवानों नूं रियलाइज़ कराया जाएगा कि उन्हां दी पोटेंशियल की है। जे मैं समझ पाया अपनी पोटेंशियल ते कुछ अचीव कर पाया तो उन्हां नूं भी समझाया जाएगा। 4 बच्चों तो ऑर्गेनाइजेशन फॉर्म करके काम करना शुरू किया। देखदे ही देखदे एक साल काम किया, प्रोजेक्ट्स किए, कैंपेन्स किए यंगस्टर दे नाल, टीम वधदी वधदी 4 बच्चों तो शुरू होई 20 बच्चों तक टीम पहुँच गई। 2017 विधानसभा इलैक्शन सीगे पंजाब दे विच, उस वेले गल समझ आई कि असी सारे बार बार गाने गाने हैं, मैं फैन भगत सिंह दा जिहड़ा नहीं सी गुलामी करदा, पर इलैक्शन दे टाइम जब वोट पाउण दी गल आंदी है तां नौजवान पंजाब दा या इंडिया दा नौजवान पढ़िया लिखिया नौजवान वोट पाउण नहीं जांदा। आई रियलाइज़ कि असी सिर्फ शो कर रहे हैं कि सानू भगत सिंह ते माण है, पर जिस चीज़ लई भगत सिंह ने शहादत दित्ती सी उस चीज़ नू समझ नहीं पा रहे, उस ताकत का इस्तेमाल नहीं कर रहे। तो इनू लैके अपनी टीम के नाल एक प्रोजेक्ट सोचा, आई वोट आई लीड कैंपेन।
उस तो साल पहला मैं वापस आया सी, मैं तुहानूं याद कराना चाहना कि साल पहला मैं सब छड़ के वापस आया सी चंडीगढ़ तों, यह सोच के कि हुण मेरी लाइफ का कुछ नहीं होना, क्योंकि असीं भी घरदिआं नूं कोसदे हां, अपने हालातों कोसदे हां, फाइनैंशियल कंडीशन ठीक नहीं है शायद तां मैं ग्रो नहीं कर सकता, घर का माहौल ठीक नहीं है शायद तां मैं ग्रो नहीं कर सकता, पर जे असीं यह सच्ची सोच लिए कि जो होता है अच्छे के लिए होता है तो उहदा रिजल्ट की आंदा है तुहानूं मैं वह दसना चाहुंदा। सिर्फ 10 बच्चे मेरे नाल बैठे सी, 15-16-17 साल के बच्चे जो आप भी वोट नहीं पा सकते, उन्होंने मैं कहा कि यार आपां ना लोगों को कहना, नौजवानों को कहना है कि चलो वोट पाण चलीए, वोट पाइए, वोट की ताकत को समझिए। असी घर घर में जाके पहले कैंपेन करना शुरू किया, फिर असी क्या स्कूलों कॉलेजों में जाना चाहते हैं, तो असी डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन तक पहुँचे, उन्होंने क्या स्कूल कॉलेज जाके अवेयर करना चाहते हैं, उन्होंने सानू परमिशन लेके देती। वी स्टार्टेड विजिटिंग स्कूल्स एंड कॉलेजेस, देखते ही देखते जो टीम 10 बच्चों की सी, जिदे कोई वड्डा रिसोर्स नहीं सी, सिर्फ एक विजन सी कि यार हजारों बच्चों अवेयर करांगे, घर बैठे हैं गल डिक्लेयर की सी कि हजारों बच्चों अवेयर करांगे कि वोट की ताकत समझनी है। उस टीम ने, 10 बच्चों की टीम ने विद इन 2 मंथ्स 40,000 बच्चे अवेयर किया, 20,000 वोटर कार्ड बनवाए विद इन 2 मंथ्स। यह सब होया तो इनू देख के पंजाब के जो चीफ इलैक्टोरल ऑफिसर से वो इन्ने खुश होए, तो उन्होंने कहा कि असं चाहते इस कैंपेन को तुम वे लैवल पर करो, अगले 3 महीने असी 20,000 लोगों तक होर पहुँचे, तो एक नैशनल रिकॉर्ड बनाया फॉर लार्जेस्ट गैदरिंग ऑफ यूथ वोटर्स एट वन प्लेस, जो इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड वालों अवार्ड दिता गया। तो उस दिन मेरे घर से ना टीम बैठी सी मेरी, बच्चे जिन्हें 10-15 बच्चे जिन्हें मैं कैंपेन शुरू किया, तो गल कर रहे थे कि भैया बस अनाउंस कर दो तो सब कुछ ऐसे ही हो जाता है ना। तो उस वेले जिंदगी दी समझ आई कि यार गुरबाणी कहती है चरण शरण गुर एक पेंडा जाए चल, सतगुर कोट पेंडा आगे होए लेत है, कि जे साडा कदम चंगा है तो सानू परमात्मा ते भरोसा रख के सिर्फ वो एक कदम लैण दी लोड़ हुंदी है, साडे नाल परमात्मा करोड़ा ही कदम आपे लै लैंदा, करोड़ा ही कदम परमात्मा ने मेरे नाल लए। तो एक फाइनैंशियल वीक बैकग्राउंड तो उठ के, जिते घर दे कहंदे सी कि चुपचाप आके नौकरी कर लै वापस, पार्ट टाइम जॉब भी की, पेरेंट्स भी शुरू चलाओ नहीं सी करते कि ना कर, बट सिंस वो जज्बा सी तो पेरेंट्स मन जाते, सिर्फ उन्होंने मनाया तो काम शुरू किया। वो सारे कंस्ट्रेंट्स के रेंदे हुए भी यह कैंपेन नू चलाया, तो उस तो 1 साल बाद मैं याद है 2012 के मैं अपने मम्मा एक गल कहता, मम्मा एक ना नौजवानों का बहुत वड्डा अवार्ड हुंदा है नैशनल यूथ अवार्ड, तो वह अवार्ड मैं लैना है, तो मैंने मम्मा कहते चल वे पहला पढ़ाई तो कर लै, चल वे पहला काम तो कर लै, पहले घर के हालातों तो देख लै, उत्थे तक तो बहुत दूर की गल है, वो कोई होर ही रूहां होंदियां जिन्होंने मिल जाता है। सो वो गल ना खटकती सी एंड अपना काम लग गया, परमात्मा से भरोसा रख के काम लग गया। 2017 जब कैंपेन खत्म होया, आई अपलाइड फॉर दैट अवार्ड, पूरे इंडिया के 5800 एप्लीकेशन गई सी उस अवार्ड लिए, सिर्फ 20 बच्चों को अवार्ड मिलना सी, एंड आई वॉज द वन हू गॉट नैशनल यूथ अवार्ड 2018। यह सारी गल मैं थोड़े सारे नाल इसलिए शेयर कर रहा कि साड़ी जिंदगी दे विच ना बहुत वार ऑपरचुनिटीज़ आंदियां, पर असी सिर्फ अपने फाइनैंशियल कंस्ट्रेंट्स नू लैके, या यह कह के कि मैं एक लोअर मिडिल क्लास फैमिली नू बिलोंग करदा, असी अपने कंस्ट्रेंट्स नू लैके रुक जाने हाँ। तो एक कोट मैं होर बहुत वधिया सुनिया सी जिन्हें मैनू जिंदगी बहुत इंस्पायर किया कि इंतजार करने वालों को सिर्फ उतना ही मिलता है जितना कोशिश करने वालों से बच जाता है। जे असी इंतजार करते रहेंगे तो सानू सिर्फ उन्ना ही मिलेगा जिन्ना कोशिश करन वालों तो बच जाएगा। सो कदे भी ऑपरचुनिटी की वेट ना करिए, ऑपरचुनिटी नू जाके लईए, भुल जाइए कि साडे कोई कंस्ट्रेंट्स है, अपने सारे कंस्ट्रेंट्स नू साइड ते रख के, चाहे मिडल क्लास हो, चाहे लोअर मिडल क्लास हो, चाहे हाई क्लास हो, अपने सारे कंस्ट्रेंट्स नू साइड ते रख के सिर्फ अपनी पोटेंशियल नू पछाणीए, खुद नाल प्यार करिए, परमात्मा ते भरोसा करिए, ते चुनौतियां दा सामना करो। आई एम वेरी श्योर कि तुसीं सारे मिलके अच्छा पंजाब, अच्छा इंडिया सिरज पावांगे, ते अपनी पोटेंशियल नू पूरी तरह यूज कर पावांगे। थैंक यू सो मच। इस वीडियो बारे अपनी राय कमेंट सेक्शन में सानू दसो, अते अपने मित्रां नाल ए वीडियो शेयर करना ना भूलियो।